बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची बड़ सूचना नुआ अपडेट 24 रु 26 मध्य पुरी पारादीप दे अतिक्रम करे महाबात्या बढ़ुची महाबात्या भय। महाबात्या को नहीं भिन्न भिन्न पानीपाग संस्था भिन्न भिन्न मत देउथवा बेले ओडिशा को बात्या भय बढ़ाइबार लागिछि। सेपटे आंचलिक पानीपाग कार्यालय पक्षरु मिलिथवा सूचना अनुसार आसंता 24 घंटा मध्य एसबी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना कालीठू बढ़िबो पुणी वर्षार परिमाण। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुचंती आजिर ताजा खबर। तेबे याकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करहाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे ओडिशा को बात्या भय बढ़ाइबार लागिछि। अक्टोबर 24 रु 26 मध्य उत्तर ओडिशा पारादीप किंबा पुरी ठारे बात्या पिटिवा आशंका बढ़िबार लागिछि। अंतर्जातीय पानीपाग मॉडल ग्लोबल फोरकास्ट सिस्टम जीएफएस एने सतर्क करैलानी। जीएफएस सूचना अनुसार आसंता 17 रु 18 मध्य अंडमान उपकूल रे एक घूर्णिबलय सृष्टि हेबो। 19 किंबा 20 तारिख रे यह लघुचाप रे परिणत हेबार संभावना रहिछि। तबे लघुचाप धीरे धीरे घनीभूत होई अवपात रे परिणत हेबो। 22 और 23 तारिख बेलू यह सिवियर साइक्लोनिंग स्टॉर्म रे परिणत होई बात्या रूप नेबो बोली अनुमान करा जाउछि। तबे समुद्र रे यह 2 दिन आहुरी शक्तिशाली हेबो। अक्टोबर 24 किंबा 26 तारिख रे यह उत्तर पूर्व दिग को गति करी उत्तर ओडिशा किंबा पारादीप और पुरी मध्य उपकूल अतिक्रम करबा संभावना रहिछि। तबे आसंता 4 रु 5 दिन पर एने चित्र स्पष्ट करा जिवो। तेबे बात्यार रूपरेख नहीं ए पर्यंत भारतीय पानीपाग विभाग पक्षरु कोनोसी सूचना दिया जाय नहीं। विभिन्न पानीपाग मॉडल आकलन जदि ठीक हुए तेबे ओडिशा आउ एक बड़ महाबात्या विपर्जयर सम्मुखीन हेबो। तेबे अन्य पक्षरे राज्य में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु सक्रिय रही। बंगोपसागर जलीय बाष्प ओडिशा मध्य को आसुथारु वायुमंडल में आर्द्रता बढ़ी जाइछे। दिन समय विभिन्न स्थान में वर्षा लगी रही। आसंता 20 तारिख मध्य मौसुमी प्रत्यावर्तन करने नहीं पानीपाग विभाग अनुमान करुछे। तेबे स्वाभाविक भाव अक्टोबर द्वितीय सप्ताह अर्थात अक्टोबर 10 किंबा 15 तारिख सुधा मौसुमी राज्य प्रत्यावर्तन करिथाय। चलित वर्ष एथिरे व्यतिक्रम देखा देइछे। सप्ताहे विलंब मौसुमी विदाय नेबो बोली अनुमान करा जाउछे। तेबे आउरी 2 दिन मध्यमरु प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिछे। तेबे आंचलिक पानीपाग कार्यालय पक्षरु मिलिथिबा सूचना अनुसार आसंता 24 घंटा मध्य बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज अनुगुल ढेंकानाल बौद्ध कंधमाल आदि जिले में घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। तेबे आसंता काली ठारू वर्षा बढ़ियो बोली जना पड़िछे। तेबे उपकूल और अभ्यंतरण ओडिशार केतेक जिले में भारी वर्षा होबार संभावना रही। एने पानीपाग विभाग पक्षरु येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। तेबे एथिला वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगकू नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।